अस्सलामुअलैकुम। फिर से एक महत्वपूर्ण जानकारी लाया हूँ। कोल्ड कफ, खांसी सर्दी ठीक करने का होम रेमेडीज़, घरेलू नुस्खा कौन कौन सा है। नंबर एक, शहद नींबू इलायची का मिश्रण। 10 ग्राम शहद में 2-3 ग्राम इलायची पाउडर, 5-6 बूंद नींबू का रस मिलाकर दिन में 2-3 बार सेवन करने से खांसी सर्दी में आराम मिलता है। नंबर दो, अदरक तुलसी। अदरक के रस में तुलसी मिलाकर सेवन करें, इसमें शहद भी मिला सकते हैं। 3 नंबर, लहसुन को देसी घी में भूनकर गर्म ही खाएं। 4 नंबर, काली मिर्च। अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो 10 ग्राम काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं। 5 नंबर, अदरक और नमक। अदरक को छोटे टुकड़ों में काटकर नमक मिलाकर सेवन करें, इसके रस से गला खुलेगा और नमक से कीटाणु मर जाएगा। 6 नंबर, आंवला में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी होता है जो खून के संचार को बेहतर करता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होता है जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता में इजाफा करता है। नंबर 7, 50 ग्राम हल्दी पाउडर को 25 ग्राम गुड़ में मिलाकर गोली बनाकर इस्तेमाल करें। 8 नंबर, 20 ग्राम अजवाइन और हल्दी पाउडर को 1 ग्राम पानी के साथ उबालें। जब पानी उबल कर आधा रह जाए तो ठंडा कर लें। इसमें थोड़ा देशी शहद मिलाकर 2-3 बार पिए। यह सिरप छाती में जकड़न को समाप्त करके सांस लेने में सहायता करेगा। नंबर 9, 10 ग्राम अदरक का रस में 10 ग्राम शहद मिलाकर दिन में 2-3 बार सेवन करें। नंबर 10, काली मिर्च और 10 ग्राम काली मिर्च और 10 ग्राम अजवाइन में थोड़ा नमक मिलाकर धीरे धीरे चबाएं। नंबर 11, काली तुलसी के रस को शहद में मिलाकर खाने से खांसी में आराम मिलता है। 12 नंबर, 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग, थोड़ा नमक पानी में मिलाकर उबाल लें। 1 कप पीने से तुरंत आराम मिलेगा। गेहूं की भूसी का प्रयोग से जुकाम की तकलीफ से राहत मिलेगा। 13 नंबर, 10 ग्राम देसी घी गर्म दूध में मिलाकर पिएं। 14 नंबर, 10 ग्राम ताज़ा पिसा हुआ अदरक, 20 ग्राम मेथी दाना और 6-7 काली मिर्च को 1 गिलास पानी में उबालें। जब पानी उबल कर आधा रह जाए तो इसको दिन में 3-4 बार पिएं। 15 नंबर, गाजर का जूस खांसी जुकाम में काफ़ी फायदेमंद है। 16 नंबर, सूप, चाय, गर्म पानी जैसे गर्म पदार्थों का सेवन करें, इससे गले में जमा कफ खुलेगा और आप सुधार महसूस करेंगे। 17 नंबर, 10 ग्राम अदरक का रस, 10 ग्राम काली मिर्च का पाउडर, 20 ग्राम सिरका और शहद 1 कप पानी में मिलाकर सिरप बना लें। दिन में 2-3 बार पिएं। नंबर 18, हल्दी वाला दूध जुकाम में काफ़ी फायदेमंद है। हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट्स होता है जो कीटाणुओं से रक्षा करता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज़ होती है जो इन्फेक्शन से लड़ती है। हल्दी की एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ सर्दी खांसी जुकाम में आराम पहुंचाती है। नंबर 19, गर्म पानी में नमक मिलाकर गरारा करने से खांसी जुकाम में गला को काफ़ी राहत मिलता है। 20 नंबर, मसाले वाली चाय। चाय में तुलसी, अदरक, काली मिर्च मिलाकर पीने से खांसी जुकाम में राहत मिलेगा। नंबर 24, नंबर 21, काली मिर्च आधे घंटे तक धीरे धीरे चबाएं, निगले नहीं। फिर 1 चम्मच शहद लेकर धीरे धीरे चबाई हुई काली मिर्च को खा लें। नंबर 22, 1 गिलास दूध में 2-3 काली मिर्च मिलाकर पिएं। नंबर 23, 10 ग्राम प्याज का रस में 10 ग्राम शहद मिलाकर 5 घंटे रखें, फिर दिन में 2-3 बार सेवन करें। प्याज में जीवाणुरोधक, उज्ज्वलनशील तथा कीटाणुनाशक तत्व होता है। प्याज का रस पीने से बलगम ढीला होता है, छाती का जकड़न कम होता है। नंबर 24, शहद और ब्रांडी मिलाकर सेवन करने से जुकाम में राहत मिलता है। ब्रांडी जिस्म को गर्म करने के लिए जानी जाती है। नंबर 25, अनार का रस में थोड़ा अदरक, पिपली का पाउडर मिलाकर पीने से खांसी में आराम मिलता है। 26 नंबर, अलसी के बीजों को मोटा होने तक उबालें, उसमें नींबू का रस और देशी शहद मिलाकर सेवन करें। जुकाम और खांसी में आराम मिलेगा।
इन 26 घरेलू नुस्खा में से कुछ नुस्खा इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा, आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपका पैसा ही बचेगा। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में एक नई जानकारी लेकर।